पुलिस का इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट किरदार है जी, कि सबसे पहले तो जो है वो हम डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया के साथ मिल के अनाउंसमेंट्स कर रहे हैं इस पूरे इलाके के अंदर, जो कि जो है वो दरिया की इस बेल्ट के अंदर आते हैं, और एक एक बस्ती के अंदर जाके, एक एक मोहल्ले के अंदर जाके, एक एक गांव में वहाँ पे ऐलानात भी करवाए जा रहे हैं, जहाँ पे जो लोकल नंबरदार हैं, इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, ज़मींदार हैं, उनको भी इंगेज किया जा रहा है कि लोग जो हैं वो बर वक्त महफूज मकामात तक मुंतकिल हों। उसके बाद जो है वो जितने फ्लड रिलीफ कैंप्स इस्टेब्लिश किए गए हैं, वहाँ पे जाहिर है कि मुख्तलिफ पॉपुलेशन डिस्प्लेस होकर पहुंचेगी, उनके लिए वहाँ पे हिफाजत का बंदोबस्त, वहाँ पे जो है वो बाकी जो है वो लॉ एंड ऑर्डर को मेनटेन करना, पब्लिक सेफ्टी को मेनटेन करना, उसको हम इंश्योर करेंगे। उसके साथ साथ जो है वो जितनी रेस्क्यू की टीम में है कि अगर कुछ लोग जो हैं वो फंस जाते हैं पानी के अंदर, तो उसमें 112 122 कर रही है, डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया कर रही है, पुलिस की हमारे पास अपनी बोट्स हैं, हमारे अब उसके लिए जो ट्रेंड हमारी टीम्स हैं वो उनके ऊपर हमने तैनात कर दी हैं। वो लोगों को रेस्क्यू करने के अंदर भी बाकी 111 122 और दीगर इदारों के साथ शाना बशाना मिल के काम करेंगे। उसके अलावा जो है वो हम ये इंश्योर करेंगे कि जितना भी ये एरिया है, इस सारे एरिया के अंदर कोई ऐसी जगह कि जहाँ पे किसी को फौरी जो है वो रिलीफ की ज़रूरत हो, रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत हो, रेस्ट की ज़रूरत हो, वो हम ज़रूर प्रोवाइड करेंगे।